अभी क्या चेक कर रहे थे हम लोग? कंप्रेसर का प्रेस पंपिंग आ गया। देखो 500 के 350 के आसपास पहुंच जाएगा ये। तो 300 से ऊपर चला गया। यहाँ एम्पियर देखो, ऐसे नॉर्मल कितना ले रहा था, देखो यहाँ नॉर्मल 0.2 ले रहा है। और जब इसको होल्ड कर रहे हैं तो एम्पियर बढ़ रहा है, यानी इसके ऊपर लोड बढ़ रहा है ना। इसमें होल्ड कर रहा है ना, यहाँ प्रेशर बढ़ पा रहा है ना एम्पियर बढ़ पा रहा है, यानी कंप्रेसर का। एक ही चेक कर सकते हैं, ये आजम खान वाला कंप्रेसर चेक कर हाँ एक ही तरीके से कंप्रेसर चेक कर सकते हैं। वो यानी सब कुछ सही है, फिर भी पंपिंग नहीं है सही तो गड़बड़ है। केवल कंप्रेसर चलने से मतलब नहीं है, प्रेशर बना रहा है कि नहीं बना रहा है, क्योंकि आगे क्या नहीं इतना बड़ा कंडेंसर लाइन है, कैपिलरी है, सक्शन है, कूलिंग कॉइल है, सब के अंदर प्रेशर भेजना है। और इसमें खुद ताकत नहीं रहेगा तो कहाँ से करेगा। कभी कभी मोटरसाइकिल में देखता है फुल पे चलाते थे नहीं, एक गियर लगा रहे फिर भी नहीं चल रहा है, तो गया इंजन नहीं गया।